सब्सक्राइब कीजिए द क्राउन मीडिया चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। नमस्कार, का बहुत बहुत स्वागत करता हूं द क्राउन मीडिया चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करेंगे Panasonic AG-UX90 4K प्रोफेशनल कैमकॉर्डर को। तो आप जैसे कि देख रहे हैं ये बॉक्स हमारे सामने है। अब मैं इसे अनबॉक्स करने जा रहा हूं। आप देख रहे होंगे इसके ऊपर वारंटी कार्ड और बिल वगैरह दे रखा है, तो मैं सब खोलने जा रहा हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं हमारे सामने ये Panasonic AG-UX90 मेमोरी कार्ड कैमकॉर्डर पड़ा हुआ है और ये इसके ऊपर लिखा हुआ है वारंटी वैलिडेट नॉट वेट पिल्ड विल ओनली, मेड इन जापान है ये, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसमें 4K 30 पिक्चर फ्रेम के हिसाब से दे रखा है और 4K 25 पर सेकंड के हिसाब से भी दे रखा है। इसकी इमेज सेंसर जो है वो 1 इंचेस है, जैसा कि आप देख रहे हैं। और दूसरा इस पर देख रहे हैं कि 15x ऑप्टिकल जूम होता है इसके अंदर, और इसकी एंगल जो है स्क्रीन की वो 24.5 mm है। और इसके अंदर लेंस लगा हुआ है लेका डिकोमर का, और इसमें इंटेलिजेंट ऑटो फोकस सिस्टम भी है। एडवांस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम डला हुआ है इसके अंदर। लो लाइट मोड है और ये वीडियो रिकॉर्डिंग करता है 60 फ्रेम पर सेकंड के ऊपर और 1080 पिक्सल्स के वे, और इसमें HDMI सपोर्ट भी है। अब मैं इसे ढंग से खोलने जा रहा हूँ। जैसे कि आप इधर देख रहे हैं ये चाइना एयरलाइंस से आया है। और इसकी टच स्क्रीन आप देख रहे हैं, टच स्क्रीन है 8.8 3.5 इंच की DI वाइड LCD जो कि टच स्क्रीन है। और इसके अलावा यहाँ पे और क्या है हम देखना चाहेंगे। इधर इसकी रेट देखिए आप। इसकी रेट यहाँ पे 1,64,990 रुपये दी हुई है और हमें ये Amazon.com से मिला है 1,27,000 रुपये का। ओके, अब हम इसे खोलना चाहेंगे। अब मैं इसे खोलने जा रहा हूँ, जैसा कि आप देख रहे हैं। अब मैं इसे ओपन करूँगा। ये देखिए, ये कुछ इस तरीके का दिखाई देता है। और ये इसकी वारंटी कार्ड है जो कि 2 साल की वारंटी है, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसमें कुछ भी नहीं लिखा हुआ, ये सब डिटेल्स वगैरह हमें ही डालनी पड़ेगी, ये हम बाद में डालेंगे। और ये ऊपर आप देख रहे हैं ये एसेसरीज़ बॉक्स है। मैं इसे ओपन करना चाहूँगा। मैं एसेसरीज़ बॉक्स आपको दिखाता हूँ इसके अंदर क्या क्या आता है।